Hello everyone, welcome to Career Mates, off-campus job opportunities, and here we present TCS Sigma Hiring 2024. आप सोचेंगे TCS Sigma Hiring क्या है? TCS Codevita हमने सुना है, TCS NQT सुना है. What is this TCS Sigma Hiring all about? So dear students, this is a new opportunity that has been shared by TCS, and TCS Sigma Hiring is for the batch of 2024 passing pharmacy graduates and post graduates. So pharmacy students, आप सबके लिए एक गुड न्यूज है. आपके लिए TCS ने कुछ जॉब अपॉर्चुनिटी शेयर की हुई है. And these are some exciting career opportunities you must be aware of. And these opportunities have been designed to select the best fresher talent in the country from the class of 2024 to fuel the growth plan of the organization through its business strategy. Now let us try to understand that how they will hire the talent. So basically, the persons or the performers who perform excellently, they will be part of TCS fastest growing units in various enriching roles that amplify their career growth. So you have to register and make a great start with the upcoming TCS Sigma hiring, and the last date is 18th of October. Now let us try to understand that what are the test dates. Test dates are 18th and 19th of November. So you have 1 month time after the deadline. And when once you make up your mind, then you'll have to select BPS out of two options, BPS or IT, when you will be creating your profile. Now, as I said, the last date for registration will be 18th of October. So don't wait for the last date. If you are interested, do apply for that. So TCS is offering a wide variety of careers and varieties of opportunities, and there are a variety of growing domains and units also. So young talent will get this opportunity. They will have an understanding of learning to maneuver their way up with the corporate ladder while exploring digital technologies and agile methodologies. Life sciences offering is a broad spectrum of roles to suit every potential. Life sciences is one of the booming domains with fast growing opportunities and exciting careers. So dear students, the career opportunities presented are full-time job roles, so don't miss this opportunity. And all of us know that TCS is a global organization catering to businesses from across the world, and our customers, like TCS customers, function in a 24/7 environment, and it would be a rotational shift job. Rotational shift job means you will have to work either day or night or both, so be prepared for that. Test eligibility क्या है? इसको समझने के लिए सबसे पहले तो आपको ये समझना होगा कि आप full time graduates हैं, B pharmacy और M pharmacy. 2024 में आप pass out हो रहे हैं, आपका year of passing 2024 होना चाहिए. One active backlog at the time of appearing for the exam is allowed. बट आपको जैसे ये आपका कोर्स कंप्लीट होता है तो आपको ये क्लियर कर लेना होगा. अगर हम ब्रेक की बात करें या गैप की बात करें, एजुकेशनल गैप की बात करें, तो आप ये क्लियर होना चाहिए कि जो भी गैप है वो टीसीएस के एप्लीकेशन फॉर्म में आपको स्पेसिफाई करना होगा, स्पेसिफिकली मेंशन करना होगा. एंड देन ओवरऑल जो एकेडमिक गैप है, इट शुड नॉट एक्सीड 24 मंथ्स अंटिल हाईएस्ट क्वालिफिकेशन. यानी आपकी जो हाईएस्ट क्वालिफिकेशन तक का जो गैप है वो 24 मंथ से ज्यादा यानी 2 साल से ज्यादा नहीं होना चाहिए. जो भी प्रूफ है वो आपका गैप के लिए, गैप सर्टिफिकेट वगैरह, वो आपके लिए अवेलेबल होना चाहिए, एंड इट वुड बी चेक्ड वंस यू आर सिलेक्टेड. स्टूडेंट्स शुड बी कंफर्टेबल वर्किंग इन 24/7 वर्क एनवायरमेंट. आपको डे नाइट शिफ्ट, रोटेशनल शिफ्ट में काम करने के लिए रेडी होना चाहिए. And in this challenging environment, you must be ready, and you are young, you are dynamic. You should not consider this as a challenge, but as an opportunity. TCS would be doing eligibility checks at various stages of the selection process. So be prepared for that and be confident while applying for the job role. If you are found eligible or ineligible, or you can say that if you are found misrepresented any information which will definitely lead to the disqualification of your candidature. So please be aware of that. Don't do any kind of, you know, malpractice or manipulation. You just have to submit your right information. अगर हम experience की बात करें तो ये जो entry level की requirement है तो यहाँ पर कोई experience नहीं चाहिए. तो आप अगर fresher हैं तो जरूर इसको apply करिए. Application process की बात करें तो same है. यानी TCS Next Step पोर्टल पे आपको रजिस्टर करना है, जैसे कि इंजीनियरिंग स्टूडेंट्स करते आए हैं.
सो यू हैव टू लॉग ऑन टू द TCS नेक्स्ट स्टेप पोर्टल, लिंक यहाँ पर आपको ऑलरेडी दी हुई है। वेरिफिकेशन डिटेल्स आपको सबमिट करने होंगे, यानी आपको अपने आधार और पैन के अकॉर्डिंगली, स्पेसिफिकली आधार कार्ड के अकॉर्डिंगली सारी डिटेल्स करेक्टली फिलअप करने होंगे। इन करेक्ट डिटेल्स अगर आप सबमिट करते हैं तो आपको डिस्क्वालीफाई मान लिया जाएगा। तीसरा स्टेप है रजिस्ट्रेशन का, यानी आप जब भी आप वेरिफिकेशन आपका हो जाता है लॉग इन करने के बाद, आपका वेरिफिकेशन होने के बाद आप तुरंत उसको रजिस्टर कर रहे हैं। रजिस्टर नाउ वाले बटन पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपको दो ऑप्शंस मिलेंगे, एक होगा BPS और दूसरा होगा IT। इंजीनियरिंग स्टूडेंट्स की जब भी जॉब्स आती हैं तो, यानी TCS कोडविटा की बात करें तो उसमें आप IT अप्लाई करेंगे, लेकिन यहाँ पर हम बात कर रहे हैं TCS सिग्मा हायरिंग की, तो यहाँ पर आप केवल और केवल BPS ऑप्ट करेंगे, BPS ऑप्शन को आपको सेलेक्ट करना है। Then you'll have to proceed further, you'll have to complete the form and then you'll have to click on submit after the preview of your application form. So, काफी detailed process है, उसके लिए जो भी manual है हम आपको यहाँ पर link भी देंगे और उसके अलावा comment section में भी आपको link और जितनी भी links हैं, यानी कि आपका जो PDF है, facts हैं, यानी जो factual information है या guidelines है, वो सारी आपको दे दी जाएंगी। टेस्ट की पैटर्न की अगर हम बात करें तो इसमें 80 क्वेश्चंस होंगे दैट हैव टू बी आंसर्ड इन 140 मिनट्स। रजिस्ट्रेशन डेडलाइन हमने आपको अभी बताया कि 18th ऑफ अक्टूबर है, तो आपके पास ज़्यादा टाइम नहीं है। एप्लीकेशन लिंक यहाँ पर हमने आपको शेयर की हुई है, एप्लीकेशन लिंक के थ्रू आप TCS नेक्स्ट स्टेप पोर्टल पर अपने आप को रजिस्टर करेंगे। किसी भी हेल्प के लिए अगर आपको ज़रूरत है तो यहाँ पर हमने आपको TCS टैग हेल्पलाइन टीम का नंबर भी दिया हुआ है, ईमेल आईडी भी दिया हुआ है, टोल फ्री नंबर भी है, सो यू कैन कनेक्ट विद देम डायरेक्टली। सो TCS का ये जो जॉब है इसमें आपको ध्यान रखना है कि इसमें किसी तरह का कोई फाइनेंशियल ऑब्लिगेशन नहीं है, कोई फीस नहीं है, तो अगर कोई भी इस टाइप की आपसे रिक्वायरमेंट एड्रेस करता है तो प्लीज़ उसको इग्नोर करेंगे। जो भी कम्युनिकेशन हो रहा है टेस्ट से रिलेटेड वो आपको रिसीव होगा TCS आयोन से, जो कि TCS का टेस्ट प्रोवाइडर है, टेस्टिंग पार्टनर है। तो आपको TCS आयोन से कोई भी मेल आ रहा है तो उसके मतलब आपका रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल है और आप उसी के थ्रू जो भी इन्फॉर्मेशन आ रही है उसी को आप फॉलो करेंगे, राइट। और उसके अलावा आप ये ध्यान रखेंगे कि जो भी ऑफिशियल मेल आता है TCS से वो किसी भी जनरल ईमेल आईडी, अनऑथराइज्ड ईमेल आईडी से, जैसे कि जीमेल, रेडिफ, याहू, हॉटमेल, इन सबसे नहीं आने वाला है, यानी वो आएगा केवल TCS की ऑफिशियल ईमेल आईडी से। उसके अलावा जैसा मैंने आपको बताया किसी तरह का इसमें कोई फीस या मनी इन्वॉल्व नहीं है। सो डियर स्टूडेंट्स, यू आर एडवाइज्ड टू रेफर टू द रजिस्ट्रेशन मैनुअल फॉर सीमलेस प्रोसेस एंड आई हैव गिवन यू अ लिंक हियर। सो दिस लिंक कैन बी क्लिक्ड इन ऑर्डर टू गेट द मैनुअल एंड आप इस मैनुअल को बहुत अच्छे से डिटेल में पढ़ सकते हैं और उसके बाद रजिस्ट्रेशन प्रोसेस में इन्वॉल्व हो सकते हैं। कुछ इन्फॉर्मेशन है, FAQs हैं जो कि मैंने यहाँ पर लिंक दिया हुआ, उस लिंक के थ्रू आप उसको गो थ्रू कर सकते हैं एंड देन आपको पहले ही ऑलरेडी मैंने TCS नेक्स्ट स्टेप पे लॉग ऑन करके रजिस्टर करने की प्रोसेस आपको बताया हुआ है। फॉर एनी फर्दर क्वेरी यू कैन ड्रॉप योर क्वेश्चन ऑन इन द कमेंट सेक्शन। थैंक यू सो मच एंड विश यू ऑल द बेस्ट। ऑल द फार्मेसी ग्रेजुएट्स एंड पोस्ट ग्रेजुएट्स प्लीज अप्लाई फॉर दिस वंडरफुल जॉब अपॉर्चुनिटी एज प्रोवाइडेड बाय TCS। थैंक यू सो मच एंड विश यू ऑल द बेस्ट।